हेलो फ्रेंड। तो इन निये दो मिट्टे यही लेदा चेक को मताकना संथाली सेरिंग बोले जियो सावन रे चेलका सेव दा पे बोले चेलका को सेव दा। तो आयमा ढेर हर बाको बाडाया बोले चेलका को सेव दा। तो उना रना गी इन निये रेन लई बुना जो कि चेलका बुन सेवा। तो नोंडे पे नेल नामित कान गया जियो सावन मखा निका प्ले स्टोर रे चला पे प्ले स्टोर में जतो हल मोबाइल गे ना प्ले स्टोर मा प्ले स्टोर ओपन तापे ठीक प्ले स्टोर ओपन करते जस्ट नोंडे जियो सावन ऑल पे JIO जियो सावन ओंडे हेज कान गया जियो सावन। तो निये गे आपे ओपन पे इन्या रे ओपन गया फिलहाल नोंडे अपलोड को इनकना तो बई अपलोड इन दो ओपन कितनी दो। तो इन्या नोंडे जियो सावन ना नोंडे से निये पे क्लिक किदा कुछ ऑन का हिजुग तापे। तो हेन का गाइस तो नोंडे ऑल पे संथाली इन्या रे चितान रे कान संथाली नेल पे जैसे नॉन एकना संथाली निया गाइस नॉन एकना संथाली हेलो फ्रेंड। तो कथा रे बोले जियो ट्यून ऑल का बांग उना सेरिंग गी सेवा ठीक। तो नोंडे याला एमा सेरिंग बांग सेवा याल में जैसे संथाली रे नॉन जियो मतलब सेट जियो ट्यून ऑल कला तो नियर गी आपे क्लिक पे नियर गी जैसे पे क्लिक लिखा बांग तो ना सेवा जैसे साधारण के द्वारा नॉन याल पे नहीं तो नहीं सेट जियो ट्यून मिद मारो क्लिक पे इसका निका गे जुआ और निका गी ले सेबो तापे ठीक। आर नो याल में ऑन सेरिंग दो बांग सेवा नहीं नवा गया। तो निया सेरिंग बांग सेवा नवा से मतलब आयमा ढेर संथाली दो बांग सेवा का काटा छ। तो नोने बन छन बजा लगा नेल पे फ्रेंड्स निया सेरिंग दो बांग सेवा चेदा चो निया को अलग जियो ट्यून नॉट अवेलेबल मतलब निया दो रिंगटोंग वाला रिंगटोंग रे भी अवेलेबल बनुआ ठीक। तो निका की कुछ सेवा निका की सर्च पे आपे दो सर्च पे संथाली अपने हजुआ और नोंडे संथाली काते जियो ट्यून रे सेवोआ। तो आयमा ढेर हर बोले बाको बाडाय कान थे तो इन निया रे इन बोले उना जानकारी ले इन बनाव कदा निया वीडियो दो। और जहां गी अगर निया वीडियो रे नवा पे कान खा सब्सक्राइब पे और नेल ताबुन पे और सपोर्ट पे बोले जो कि बोले आरो मज नवा वीडियो ले बनाओ जेमन निया चैनल रे। तो जतो को जोहार।